कोई बात नहीं। ये दिल तुम बेचैनी लगता नहीं, हम क्या करें। ये दिल तुम बेचैनी लगता नहीं, हम क्या करें। लुटे दिल में दिया जगता नहीं, हम क्या मोहब्बत करी तो मोहब्बत दिलों को बोझ लगते कभी जुल्फों के साए भी। हजारों गम इसी दुनिया में अपने भी मोहब्बत यही करूं तन्हा नहीं, हम क्या करें। तुम ही कह दो अब जाने वफा, हम क्या
अपने वफा दे दो। चलता नहीं हम क्या थैंक यू। भाई इस बच्ची की नहीं होता तेरे बजाय। मैं ये कहना चाहूँगा कि विनय जी हमारे बहुत बड़े फैन हैं और साईं जी के मुरीद हैं, साईं जी के शिष्य हैं, साईं बाबा के। और मैं एक बात कहना चाहूँगा कि आज मेरे पास जितना भी रूज, इज्जत, शोहरत, नाम, सम्मान जितना भी मिला है,